अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आए हैं जी गल्फ कैटल फार्म पे और यहाँ पे आज इनकी बिग अनलोडिंग होने लगी है। इस साल के जो बड़े बच्चे परचेज़ हुए हैं उनकी आज अनलोडिंग होने लगी है। उस सिलसिले में आज थोड़ी सी रिफ़्रेशमेंट भी यहाँ पे रखी है, अच्छी सी दावत है। तो देखें अभी कोयले शोले लगना शुरू हो गए हैं और ये शदोरें आना शुरू हो गई हैं। अभी हम आपको इनकी लाइव अनलोडिंग दिखाएँगे और जैसे ही अपना ये उतर जाएंगे बच्चे तो हर बच्चे की आपको एक अपनी अलग अलग वीडियो भी मिलेगी। ये देखें जी, ये शदोर आ रही हैं माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त। ईद पे भी बच्चों को बहुत शौक़ होता है, जिस टाइम दांत आ रहा होता है तो अनलोडिंग और साथ सुजुकी में चढ़ के आने का। ये दूसरे दो दांत आ गए हैं माशाल्लाह। नहीं फ्रेंड्स, ये गाड़ा अनलोड होने वाला है। अभी डर गाड़ी थोड़ी सीधी करेंगे। नहीं जी, ये जी उसने पाकिस्तान और लाते देख ले मारना शुरू कर गया। ये उसने पाकिस्तान माशाल्लाह जी अनलोडिंग होने वाली है इसकी। वही तो तकना है। सही जो है दाल मस्ती में डरा हुआ भी है। वो नकेल को हाथ नहीं डालने दे रहा जी। ये देखें, नहीं जी थोड़े साइड तो दो। अच्छा खोलने लगे जी। कोथरा तू तो सीधे दिखाऊंगा सर। ले इसको मोड़ के लेके आएंगे, अब ये मस्ती करेगा। ये देखें माशाल्लाह, उसने पाकिस्तान वाकई जी हसीन तो बहुत है जी माशाल्लाह माशाल्लाह। ये ज़बरदस्त, बहुत ज़्यादा जी ज़बरदस्त। जी उधर ही बांधेंगे शायद, अभी जो है ना उसको पकड़ के खड़ा किया हुआ। ये देखें जी, और के जी उसने पाकिस्तान है जी। माशाल्लाह आया धंधा। ज़बरदस्त। जी अगले दो अनलोड होने लगे हैं, उनको दिखाते हैं जी आपको।